हेलो दोस्तों, लेकर आ गए हैं आपके सामने एक और न्यू वीडियो। आज की वीडियो काफ़ी मज़ेदार और इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और आज की वीडियो काफ़ी मस्त होने वाली है, तो कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना समय गवाए। और आज की वीडियो का टॉपिक बता दें, कुछ खास है कि आज मौसम सुहाना है और आज इधर पानी भरा हुआ है, देख ही सकते हो आप। इसमें से ले जाएंगे इन सारे खिलौनों को निकाल कर। तो आज यही टॉपिक रहेगा वीडियो को, और आज की वीडियो में काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो लेकर चलते हैं एक एक करके सारे खिलौनों को उस कीच के अंदर। लेकर चलते हैं पहले इस ट्रैक्टर को। और इसे आज इधर कीच में से लेकर जाएंगे। देख ही सकते हैं आज की वीडियो में। और इसे यहाँ रख देते हैं और लेते चलते हैं दूसरे खिलौने को। और अब लेकर चलेंगे इस जेसीबी को। और देख ही सकते हैं कितनी मिट्टी को लिपेट कर ला रही है, और इधर पानी में ये धरेगी। कितना बड़ा नीचे गड्ढा है। हम्म, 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 कब चुका है माटी में। और ऐसे भी यहाँ रख देते हैं। और ऐसे ऐसे करके सारे खिलौनों को लेकर आएंगे हम। और अब लेकर चलते हैं इस ट्रक को। देख ही सकते हैं, इसे भी मिट्टी में लथपथ कर देंगे हम। और आज पानी से लेंगे इंटरेस्ट। देख ही सकते हैं सारे खिलौने ले रहे हैं इंटरेस्ट। और इसे यहाँ रख देते हैं हम। हम्म, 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 देख ही सकते हैं आप बच्चों, आज सारे खिलौने कैसे तैर रहे हैं और कीच में मज़े ले रहे हैं। देख ही सकते हो आप, ये सारे खिलौने रखे हुए हैं। और लेकर आते हैं उन दोनों खिलौनों को भी। लेकर चलते हैं इस पिकअप को, गाड़ी को, जो कि कीच में से भी लथपथ हो गई। देख ही सकते हैं आप। हम्म, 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 और इसे भी हम यहाँ रख देते हैं बच्चों। देख सकते हैं सारे खिलौने रखे हुए हैं। और आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, मैं आशा करता हूँ। और अब लेकर चलेंगे इस ट्रैक्टर को। देख ही सकते हैं आप बच्चों। और इसे भी हम आज की से लथपथ कर देंगे। तेरी गाय तो दिख भी नहीं रहा है। गया, पूरा चला गया है इसमें। इसने सारे खिलौनों को रील दिया है। आज का मौसम भी काफ़ी सुहाना है। बारिश पड़ के अभी बंद हुई है। और ये रखे हुए हैं सारे खिलौने। और मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो में तब तक के लिए राम राम, जय हिंद, जय भारत। और चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना है, मैं यह सभी से कहता हूँ। देख ही सकते हो आप। जय हिंद।